न्यू ब्लॉग में स्वागत है दोस्तों। मेरा चेचिस का प्लेट टूट गया था, मोटर कार्ड, उसका कारण मेरा मोटर कार्ड टूट गया था। अभी इसको कटिंग करेंगे भाई साहब, सीधा नहीं हो रहा था। उसको अंदर कटिंग करेंगे और कटिंग करने के बाद में ओल्डिंग मारेंगे पूरा। देखिए कितना अच्छा कटिंग कर रहे हैं। कटिंग करके मोटर कार्ड का ओल्डिंग मार देंगे। ओल्डिंग मारने के बाद में कंटेनर लोडिंग करने जाऊँगा। सुबह से ही फोन आ रहा है, बाकी ये काम नहीं हो रहा था, इसके लिए पूरा कटिंग हो जाएगा। उसके बाद में ओल्डिंग भाई साहब मारेंगे। मिस्त्री भाई साहब बहुत बढ़िया है। और उसके बाद में मार देगा। उसके बाद में जाऊँगा कंटेनर लोडिंग करने। देखिए ओल्डिंग हो रहा है, फाइनली ओल्डिंग हो जाएगा। उसके बाद में जाऊँगा कंटेनर लोड करने। आप लोग वीडियो में पूरा बने रहेगा। कंटेनर लोड करेंगे, वो वीडियो दिखाएंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। आप लोग